नमस्कार विद्यार्थी मित्रों, आज आपने धोरण 5 हिंदी विद्या सत्र में पाठ नंबर 11 सच्चा भारत विषय भरी सच्चा बालक એટલે સાચો છોકરો જીવનમાં સત્ય બોલવાનું મહત્વ શું છે એ આ પાઠ દ્વારા આપણે જાણવા મળે છે એ આપણો જે પાઠ છે સત્ય ઘટના પર આધારિત છે જે જૂના સમયમાં બનેલો એક પદાર્થ છે એમાં આપણને સત્યનું આપણા જીવનમાં કેટલું મહત્વ છે એના વિશે જાણવા મળે છે इस जीवन प्रसंग में सच्चाई का महत्व बताया गया है। जीवन में चाहे जितनी भी मुश्किलें बाधाएं अड़चने आए फिर भी जो मनुष्य अपने आदर्श को नहीं छोड़ता अपने अच्छे आदर्श को नहीं छोड़ता वही महान बनता है और जीवन में प्रगति करता है आगे बढ़ता है इसलिए बाल दोस्तों हमें भी जीवन में सत्य जैसे सत्य निडरता अहिंसा जैसे गुणों का जीवन में हमारे लिए होना जरूरी है यह सिर्फ हमें यह जीवन प्रसंग में से मिलती है पहला वो तुमने आप पाठ नीचे कहा वार्ता से कहानी ये वो तुमने गुजराती में समझा चुका एक समय की बात है एक मोटू बुजुर्ग को टोलो बगदाद ની તરફ જઈ રહ્યો છે બગદાદ માં મક્કા મદીના જે છે એ કોઈ પીર ની દરગાહ છે જ્યાં એમને યાત્રા કરવા માટે જઈ રહ્યા હતા તો એ ટોળા જૂના સમયમાં છે ચાલીને જવાનું હતું આટલા વાહન વ્યવહારની ક્ષમતા ના હતી અને રસ્તા પર વચ્ચે જંગલો પડતો હતો તો એવા એક બીચ જંગલ વાળા રસ્તાથી આ લોકો જઈ રહ્યો હતો તો પછી એમના ઉપર પેલા ચોર ઉતારો એટલે કે ડાકુઓ એમના પર હુમલો કરે છે એમને લૂંટવા અને મારવા લાગે છે તો એ ટોળાની અંદર એક 9 વર્ષનો છોકરો હતો એનું નામ અબ્દુલ કાદી હતું એ એક બાજુ શાંત ઉભો હતો એક ડાકુ નજર એના ઉપર પડી એ ડાકુ પૂછ્યું કે બોલ તારી પાસે કઈ છે ડાકુને એવું હતું કે આ છોકરા પાસે કશું જશે નહીં પણ તેમ છતાં એમણે પૂછ્યું કે બોલ તારી પાસે તો છોકરાએ કીધું કે હા મારી પાસે 40 અસત્યો છે અસત્યો એટલે જૂના સમયમાં સોના ચાંદીનું જે નાણું ચલણ સિક્કાઓ આવતા એમને અસત્યો કહેવામાં આવતા અત્યારે જે ધાતુના સિક્કાઓ આવે છે જૂના સમયમાં પહેલા સોના અને ચાંદીના સિક્કાઓ આવતા તો છોકરાએ કીધું કે હા મારી પાસે 40 અસત્યો છે એટલે ડાકુને નવાઈ લાગી કે આખી આટલા આટલા બધા પૈસા એની પાસે તો એ તો છોકરાની પત્ની અને એના ડાકુનો જે મુખ્ય વ્યક્તિ હોય એને સરદાર કહેવામાં આવે એની પાસે લઈ જાય છે અને કહે છે કે એ સરદાર આ છોકરો તેની પાસે 40 સત્યો છે એવું જણાવે છે સરદાર કડક અવાજે છોકરાને પૂછે છે કે બોલ છોકરા તારી પાસે ક્યાં છે તારી સત્યો મને બતાવ તો છોકરો પોતાનું જાકીટ જાકીટ ફાડે છે જાકીટની અંદરની જે સત્ય એટલે કે અસ્ત્ર આવે છે ઘીની કુર એની અંદર એની માય એની ટાંકીને આપેલા હોય છે પૈસા જે અસત્ય તેમાં રાખેલી હોય છે જે સરળતાથી કોઈને પણ મળી શકે નહીં તો ડાકુ સદા એ છોકરો પોતાના જે જાકીટ અસ્ત્ર છે ખોળ છે પોતાનું એની નીચેથી અસત્યો કાઢી અને સરદાર કહે છે કે લેવો આ રીતે એ ચાંદીના સિક્કાઓ અસત્યો જોઈ અને સરદાર પણ નવાઈ પામે છે છોકરાને પૂછે છે કે છોકરા
તને આવી રીતે અસર કર્યો છુપાવીને રાખવાનો ઉપાય કોને બતાવ્યો? તો છોકરો કહે કે મારે મારે. તો પછી અમને તારી પાસે કોઈ શક્ય ના મળ્યો હોત અને જુદું કીધું હોત કે મારી પાસે કઈ નથી, તો પણ આ અસર થયો તારી પાસેથી લઈ શકતી, તારી પાસેથી અમને મળત નહીં. તો પછી તું તે અમને સાચું કેમ કહ્યું? શું તને તારી અસર થયો? જવાબ
चकित हो गया, चकित हो गया, आश्चर्यचकित होता है। क्या कहा, तेरे पास 40 अश्वमेध है? दाऊद ने लड़के से सुना उसके पास 40 अश्वमेध है, दाऊद आश्चर्यचकित हो गया, उसको विश्वास नहीं आया अपने पर, और उसने किसे पूछा कि क्या कहा, तेरे पास 40 अश्वमेध है? लड़का जी हाँ, लड़का ने कहा हाँ। डाकू लड़के का हाथ पकड़कर सरदार के पास ले गया, उसने अपने सरदार से कहा यह लड़का अपने पास 40 अश्वमेध बताता है। डाकू लड़के का हाथ पकड़कर सरदार के पास ले गया और कहने लगा कि यह लड़का अपने पास 40 अश्वमेध है ऐसा बताता है। सरदार लड़के से तेरे यशस्वी कहाँ है, सरदार लड़के को पूछता है कि तेरे यशस्वी कहाँ है। सरदार लड़के से पूछता है कि असलिया कहाँ है। लड़के ने अपनी छुपी को फाड़ कर उसमें छुपी असलिया निकाली, उन्हें सरदार के सामने रखते हुए कहा यह है। लड़के ने अपनी जैकेट को फाड़ी और उसके अस्तर यानी उसकी कमर में से असलिया निकाली और सरदार के सामने रखा और कहा कि यह देखो ये रही मेरी असलिया। सरदार आश्चर्य से, सरदार आश्चर्यचकित होकर लड़के असत्यों को इस प्रकार से रखने का उपाय जो है मुश्किल होता है। सरदार आश्चर्यचकित हो गया और लड़के को कहने लगा कि लड़के असत्यों को इस प्रकार रखने का उपाय तुम्हें किसने बताया। लड़का मेरी माँ ने इनको सभी के स्तर में सीख दिया था जिससे किसी को पता न चले। लड़का कहने लगा कि मेरी माँ ने इसको झाकी के कमर में सी दिया था जिससे किसी को भी पता न चले। सरदार तो तुमने असत्यों का पता हमें क्यों बताया। सरदार कहने लगा तो फिर तूने असत्यों के बारे में हमें क्यों बता दिया। लड़का मैं झूठ कैसे बोलता, मेरी माँ ने कहा था बेटा सदैव सच बोलना झूठ बोलना पाप है। लड़का कहने लगा कि सरदार मैं झूठ कैसे बोलता क्योंकि मेरी माँ ने झूठ बोलने से मना किया था, कहा था कि बेटा सदैव हमेशा सत्य बोलना झूठ बोलना पाप है बुरा है। सरदार अपने डाकू को कहता है यह छोटा बच्चा अपनी माँ का इतना खाना मानता है कि ऐसे संकट में भी झूठ नहीं बोलता। हम लोग बड़े होकर भी ईश्वर के बताए नए रास्ते पर नहीं चलते और लूटपाट करते रहते हैं। सरदार अपने साथी मित्रों से कहता है कि ये लड़का इतना छोटा होकर भी अपनी माँ के बताए हुए रास्ते पर चलता है, नेक अच्छे रास्ते पर चलता है और हम लोग बड़े होकर भी लूटमार करते रहते हैं।
नेक रास्ते पर चलता तो सही अच्छे रास्ते पर चलता, दूसरों की भलाई के रास्ते पर चलता। सरकार को सरकार बात ठीक है, सरकार को मैंने लगा कि सरकार आपकी बात तो ठीक है सही है। सरकार डाकुओं से इनका लूटा हुआ सामान इन्हें वापस कर दो। सरकार अपने साथ मित्रों से डाकुओं से कहता है कि इनका सभी का लूटा हुआ जो सामान है वो उन्हें वापस कर दो। डाकुओं ने सब सामान वापस कर दिया और आगे कभी लूटमार न करने की प्रतिज्ञा की। आगे कभी लूटमार नहीं करेंगे ऐसी प्रतिज्ञा सभी ने की और सबका माल लौट दिया। सच बोलने वाले इस भारत का नाम अब्दुल कादिर था। बड़ा होकर यह बालक महान संत हुआ। उनकी समाधि बगदाद में है, वहां प्रत्येक वर्ष बड़ी संख्या में लोग दर्शन के लिए आते हैं। यह बालक बड़ा होकर एक महान संत हुआ। उसका नाम अब्दुल कादिर था और उसकी समाधि बगदाद में है, जहाँ हर वर्ष प्रत्येक वर्ष बड़ी संख्या में लोग उनके दर्शन के लिए जाते हैं। यह हमारा हमारी यह इकाई पूरी होती है। हमारे स्वाध्याय के बारे में आगे चर्चा करेंगे।